और अब रुक कर रहे हैं अगली बड़ी खबर की ओर। यूपी में कफ सिरप की तस्करी के गैंग पर ईडी का शिकंजा कसा है। ईडी की जांच में करोड़ों की काली कमाई का खुलासा हुआ है। 189 फर्जी फर्म के जरिए 450 करोड़ का टर्नओवर दिखाकर अवैध लेन देन किया गया। मुख्य आरोपी शुभम जायसवाल के बंद पड़े घर से 1.5 करोड़ की कीमत की घड़ियां मिली हैं। मुख्य आरोपी ने घर में इंटीरियर पर करोड़ों खर्च किए हैं। सबूत मिले हैं इस बात के। अवैध कमाई के लेन देन का पता लगाने में अब ईडी की टीम जुट गई है। यह घर बंद पड़ा हुआ था, यहां से 1.5 करोड़ की घड़ियां मिली हैं। घर के इंटीरियर पर काफी पैसा बहाया गया था, खर्च किया गया था, करोड़ों खर्च करने के सबूत मिले हैं। और अवैध कमाई का जो लेन देन है, अब उसके हर तार को जोड़ने में लगी हुई है ईडी की टीम। तो ये मुख्य आरोपी शुभम जायसवाल का घर जो बंद पड़ा हुआ था और करोड़ की काली कमाई का खुलासा हुआ है। एबीपी न्यूज आपको रखे आगे।